अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू आफ्रा इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग। आज हम स्टार्ट कर रहे हैं पार्ट 1 वायरिंग ऑफ पोर्कियोला इन्वर्क्स वेरोंडू। सिस्टम कंपोनेंट्स, सोलर पैनल्स, इन्वर्क्स इन्वर्टर, ब्रेकर एंड वोल्टेज प्रोटेक्शन। पैनल्स को 4 mm फ्लेक्सिबल केबल से सीरीज में कनेक्ट करते हैं। सोलर इनपुट के लिए 32A DC ब्रेकर बेल लगाया गया है। (250A) बैटरी से 25 mm केबल ब्रेकर तक कनेक्ट करते हैं। बैटरी प्रोटेक्शन के लिए AN25A DC ब्रेकर लगाया गया है। ग्रिड ओज वापदिया सप्लाई इन्वर्टर में 32A AC ब्रेकर से जाती है। इन्वर्टर आउटपुट भी 32A ब्रेकर ऑन से लोड तक जाती है। वोल्टेज प्रोटेक्शन डिवाइस और ट्रांसमाकास्टी 101 सेलेक्टर स्विच 32A लगाकर सिस्टम सेफ बनाते हैं। ये सब ब्रेकर्स PVC ब्रेकर बॉक्सेस में इंस्टॉल किए गए हैं। ये कंप्लीट वायरिंग सिस्टम है। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज।